हिलपाटना स्थित संस्कृति भवन परिसर में मंगलवार गंजाम जिला प्लम्बर्स वर्कर्स एसोसिएशन तरफ श्रमिक दिवस और वार्षिक उत्सव सभापति सुशांत सावत अध्यक्षतार अनुष्ठित हो जाए। मुख्य अतिथि रूपे पूर्वतन केन्द्रमंत्री चंद्रशेखर साहू जोगदे प्रदीप प्रज्वलन पूर्वक कार्यक्रम शुभारंभ कर श्रमिक दिवस महत्व उपर आलोकपात करते। सम्मानित अतिथि भाव में आईनजीवी प्रमोद कुमार साहू, समाज मंगल बोर्ड अध्यक्षा लतिका प्रधान, वीडियो अध्यक्ष सुभाष चंद्र महारणा, संवादर परिचालक नवीन चंद्र साहू और किरण चंद्र साहू प्रमुख जोगदे संघर समस्त सदस्य उपस्थित रही कार्यक्रम परिचालन में सहयोग करते। प्रारंभ में सूर्य पात्र स्वागत भाषण प्रदान करते।